आई एम रियली वेटिंग कि ये लॉकडाउन कब ख़त्म हो एंड आई कैन डू सम बाइक राइड्स एंड शूट सम वीलॉग्स। गुड मॉर्निंग दोस्तों। और कैसे चल रहा है आप लोगों का लॉकडाउन? मेरा लॉकडाउन तो बड़े मज़ेदार चल रहा है बिकॉज आई एम डूइंग सो मैनी थिंग्स एंड बहुत सारी प्रोडक्टिव चीज़ें भी कर रही हूँ, बहुत अच्छी अच्छी डिशेस बना रही हूँ किचन में। और आज का प्लान मेरा कुछ ज़्यादा ही स्पेशल है। बहुत दिन से मुझे मेरा लैपटॉप अपग्रेड करना था और आज फाइनली आई एम गोइंग टू सेल माई ओल्ड लैपटॉप। आप लोगों ने मेरे इंस्टाग्राम पे देखा होगा, इसे मैं सेल करने वाली हूँ। मैं कहीं दूर नहीं जा रही हूँ, यहाँ से पास में ही एक बंदा है यानी ही विश टू बाय। दूसरी चीज़, मुझे अभी जाना है कुछ सामान लेने के लिए बिकॉज मैं आज कुछ स्पेशल कुक करने वाली हूँ। सो मैंने सोचा कि चलो सामान भी लेके आते और लैपटॉप भी दे देंगे। सो आई एम गोइंग टू गो नाउ। और आज मैं चलाने वाली हूँ मेरी बाइक करिश्मा बिकॉज बहुत दिन हो गए मैंने नहीं चलाई है। सो आई होप कि आई विल बी बैक सून एंड बी सेफ गाइज। स्टे ट्यून बिकॉज आज क्या बनने वाला है वो आई एम श्योर यू आर गोइंग टू लव इट। सो आई एम टेकिंग ऑल प्रिकॉशंस एंड देन गोइंग आउट। सो मेरा लैपटॉप मैंने दे दिया है और हार्डली मैं 15 मिनट में वापस घर पे आ चुकी हूँ। थोड़ी बाइक राइड भी हो गई। मैंने बहुत सारा सामान लाया है, इसमें से कुछ चीज़ें जो है वो आज यूज़ होने वाली है। बहुत सारा अचार लाया है मैंने क्योंकि अचार ख़त्म हो गया था। एंड ये चीज़, दिस इज़ माई फेवरेट कोकम शरबत। सो अगर आप लोग भी कोकम शरबत पीते हो तो इट्स रियली गुड क्योंकि गर्मियों में ये पीना चाहिए। इससे आप लोगों का एसिडिटी नहीं होगी, हीट नहीं होगी। दूसरी चीज़ मैं आज बना रही हूँ पाव भाजी। पाव भाजी का सामान आ गया, लकीली मुझे ब्रेड भी मिल गया है। अभी चलते हैं पाव भाजी बनाने के लिए किचन में। अपार्ट फ्रॉम डूइंग वेरियस एक्टिविटीज़ इन दिस लॉकडाउन पीरियड, आई एम जस्ट ट्राइंग आउट माई हैंड्स इन किचन एंड मैं बहुत सारी न्यू चीज़ें कुछ ना कुछ बना रही हूँ रोज़। अगर आप मेरे फुटलूस ट्राई फेसबुक ग्रुप में हो तो आप जानते ही हो कि मैं रोज़ कुछ ना कुछ अमेजिंग चीज़ें बना रही हूँ एंड दे आर रियली टर्निंग आउट वेल। सो आज का प्लान है पाव भाजी बनाने का। आप देख ही सकते हो मेरी सारी तैयारी हो गई है, अब बस मुझे पाव भाजी बनानी है। लकीली मुझे पाव भी मिल गए, सो आई एम रियली हैप्पी अबाउट इट कि सारी चीज़ें जो भी ज़रूरत की है वो सारी मिल गई है। गवर्नमेंट इज़ डूइंग रियली अमेजिंग जॉब। मतलब मुझे अभी तक एक भी ऐसी चीज़ नहीं है जो मुझे नहीं मिली है, राइट फ्रॉम बटर, मिल्क, सब्जी, ब्रेड। आई एम श्योर आप लोगों को भी सारी चीज़ें मिल रही होगी। मेरी जस्ट एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपकी मेड आसपास रहती है या अगर कोई ऐसे लोग हैं जिनका घर नहीं है तो जस्ट मेक श्योर कि उनको आप थोड़ी चीज़ें डोनेट कर दो ताकि वो लोग भी सर्वाइव कर सके ये हार्ड टाइम में। बिकॉज नॉट एवरी वन कैन गो बैक टू देयर विलेज एंड अगर हम भी उन लोगों को पैसे नहीं देंगे, हेल्प नहीं करेंगे तो वो लोग कैसे जिएंगे। सो दिस इज़ वॉट वी हैव टू डू। नाउ आई विल गेट बैक एंड मेक दिस पाव भाजी एंड आई होप कि इट टर्न्स आउट वेल। बहुत ज़्यादा गर्म है आलू। सो ये एक मेथड है जो मैं करती हूँ। आलू जो होते हैं बॉईल करके फिर उसको ग्रेट कर लेती हूँ। मैंने थोड़ा ज़्यादा तेल लिया है बिकॉज मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ इसलिए। आई थिंक अभी तेल गर्म हो गया है। कश्मीरी लाल मिर्ची, गरम मसाला और फिर धनिया पाउडर और थोड़ा पाव भाजी मसाला। तो जैसे ही मसाला डालते हैं उसके बाद में एक बहुत सुंदर खुशबू आना स्टार्ट हो जाती है। और जब ये थोड़ा मसाला पक जाएगा अनियंस के साथ देन आई एम गोइंग टू पुट टमाटोज। जनरली मैं टमाटो की प्यूरी बना के डालती हूँ बट आज मैंने इसे जस्ट कट किया है। बहुत फ्रेश पाव सुबह ही मिल गए थे, बिल्कुल ताज़े हैं। तो जब तक वो टमाटो ड्रिंक हो जाएंगे तब तक मैं पाव को कट कर लेती हूँ। पाव भाजी का मेन मसाला रेडी हो गया है। ये वेजिटेबल्स का जो मैंने मैश बनाया है इसे डालने के लिए। सब्जी का मैश था वो डालने के बाद में मैं कुछ हॉट वाटर डालने वाली हूँ उसमें।
और अब पाव भाजी तैयार हो गई है। पाव मैं अभी सेक रही हूँ, तब तक रेडी टू सर्व होममेड पाव भाजी। इसका कलर मार्केट के जैसा नहीं है, वो लोग आर्टिफिशियल कलर डालते हैं और मैंने कुछ कलर नहीं डाले। इस पे जाएगा थोड़ा सा धनिया। पाव भाजी इज़ रेडी। इट्स ऑलमोस्ट 2 o'clock और मेरी पाव भाजी रेडी है। इसके बाद आई एम प्लानिंग टू डू वन स्मॉल एक्टिविटी। एक चीज़ है मेरे पास और इट वाज सपोज टू बी थ्रोन अवे, लेकिन मैं उसे कुछ ना कुछ नया करके मेरे स्टूडियो में आज लगाने वाली हूँ। शाम हो चुकी है और जैसे मैंने कहा था कि मैं आज एक क्रिएटिव काम करने वाली हूँ, तो वो क्या है ये जानते हैं। दिस इज़ टायर ऑफ माई करिश्मा। सो रिसेंटली करिश्मा का टायर चेंज किया और ये टायर जो बच गया था वो मैं घर पे लेके आई हूँ। तो इसे मैंने वॉश कर दिया है। इस टायर को मैं करने वाली हूँ पेंट और इसके ऊपर मैं कुछ ना कुछ लिखने वाली हूँ। सो वो क्या लिखने वाली है आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। एंड आई एम रियली हैप्पी टू डू दिस बिकॉज इसे मैं लगाने वाली हूँ मेरे स्टूडियो में। एंड आई एम रियली वेटिंग कि ये लॉकडाउन कब ख़त्म हो एंड आई कैन डू सम बाइक राइड्स एंड शूट सम व्लॉग्स। सो आई एम गोइंग टू यूज़ ऑयल पेंट। मेरा फर्स्ट कोट देकर हो गया है एंड ऑयल पेंट को सूखने को भी बहुत टाइम लगता है। सो मैं क्या करने वाली हूँ, मैं इसे रखने वाली हूँ बाहर बालकनी में ताकि ये थोड़ा अच्छे से सूख जाए। और मैंने एक ही साइड पेंट की है, मतलब हाफ साइड मैं बाद में पेंट करूँगी। और फिर उसके बाद में आई एम थिंकिंग कि आई यूज़ आइदर वाइट और येलो कलर टू राइट समथिंग ऑन दिस टायर। अब ये स्टूडियो पे जाने के लिए तैयार है। तो फाइनली ये मेरे स्टूडियो में लग चुका है। आज का दिन तो मेरा बहुत ही प्रोडक्टिव था। मेरा लैपटॉप मैंने बेच दिया, अमेजिंग पाव भाजी बन गई एंड शाम को मैंने वो क्रिएटिव टायर भी बना लिया है मेरे स्टूडियो के लिए। बहुत सारी चीज़ें साफ करते करते मुझे ये मिला है। सो ये है मेरे 2014 की ट्रिप के सीडीज़। 2014 में मैंने कुछ फर्स्ट टाइम एडवेंचरस एक्टिविटीज़ किए थे। दोज वाले हाई एंड एक्टिविटीज़, दैट वाज रियली थ्रिल्ड एक्सपीरियंस। तब तो मैं व्लॉगिंग नहीं करती थी, लेकिन ये सीडीज़ में बहुत एडवेंचरस कुछ है जो मैंने फर्स्ट टाइम लाइफ में किया था एंड आई एम श्योर यू आर गोइंग टू लव इट। सो नेक्स्ट वीडियो होगा इनके बारे में। सो स्टे ट्यून एंड नेक्स्ट वीडियो विल बी अप वेरी सून। घर में रहिए, एंजॉय कीजिए मेरे व्लॉग्स एंड सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाना। बेल आइकॉन तो उससे भी ज़्यादा है ज़रूरी दबाना, बिकॉज अगर आप बेल आइकॉन नहीं दबाओगे तो आपको समझेगा नहीं कि मेरा नेक्स्ट वीडियो आ गया है। सो स्टे ट्यून एंड टेक केयर।